आकाश जी आपके लिए बहुत ही प्यारी शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा। आपके आने से ज़िंदगी कितनी खूबसूरत है, कि आपके आने से ज़िंदगी कितनी खूबसूरत है, दिल में बसी है जो आपकी ही सूरत है, आपकी ही सूरत है। दूर जाना नहीं हमसे भूल कर भी, कि दूर जाना नहीं हमसे कभी भूल कर भी, हमें हर कदम पर आपकी ज़रूरत है, हमें हर कदम पर आप ही की ज़रूरत है। आई मिस यू।